नमस्कार, वेलकम टू F3 हेल्थ केयर। मैं वर्षा अय्यर। आज हम बात करने वाले हैं सांस की प्रॉब्लम के बारे में। सांस लेने में आजकल सभी को समस्या हो रही है। वो सिर्फ अस्थमा पेशेंट्स को नहीं, कॉमन हो गया है ये सब कुछ। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए मिलकर बढ़ाते हैं एक कदम स्वास्थ्य की ओर। आजकल सांस लेने में सभी को दिक्कत हो रही है। कारण क्या है? कारण ये है कि आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो। आजकल हम लोग घर पे बैठकर ही काम कर रहे हैं। एक ही जगह पे बैठे रहते हैं 5-5, 6-6 घंटे। जब तक हमें कहीं जाना नहीं होता तब तक हम उठते ही नहीं हैं। तो हम सांस लेने में इसकी वजह से भी दिक्कत आती है। और एक कारण ये है कि मास्क हम गलत तरीके से लगा रहे हैं। गलत तरीके से मतलब जब आप अपने घर में हो तो आप मास्क ना लगाएं। बाहर जाएंगे तो मास्क लगाना ही है। लेकिन आप जब भी प्राणायाम, योगा, वॉक या रनिंग कर रहे हो तो मास्क को नाक से नीचे लें। और आप ये इंश्योर कीजिए कि आप किसी के आसपास ना हो। मतलब 10 फीट की दूरी आपको रखना ज़रूरी है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप हेल्दी बने रहेंगे, आपके लंग्स हेल्दी रहेंगे, आपको सांस की प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आपको ध्यान देना है और सभी को बताना है, आपके आसपास के लोगों को, कि आप मास्क ऐसे लगाइए। जब आप पब्लिक प्लेस पे जा रहे हो तो आप पूरी तरह से मास्क लगाइए। जब आप अकेले हो तो आप अपने मास्क को थोड़ा सा नाक से नीचे ले लें ताकि ऑक्सीजन आपको पूरी तरह से मिले और आपके अंदर से जो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रहा है वो पूरी तरह से आपके लंग्स को हेल्दी बनाने के लिए पूरी तरह से बाहर की तरफ आए। ये प्रोसेस ठीक से अगर नहीं होगी तो आपको सांस की दिक्कत हो सकती है। आगे लॉन्ग टर्म में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। तो दोस्तों, ये आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। हल्दी लीजिए, सौंठ लीजिए और गुड़ लीजिए। उसको आपको मिलाकर रोज़ रात में आपको अपनी ज़ुबान पे रखना है। उसका धीरे धीरे पानी अंदर जाएगा और हल्दी की वजह से और गुड़ की वजह से आपका जो यहाँ पर इन्फेक्शन हुआ रहेगा या लंग्स में आपको कफ बना रहेगा तो वो कफ पूरी तरह से निकल जाएगा। ब्रीदिंग टेक्निक आपको करना बहुत ज़रूरी है। ब्रीदिंग टेक्निक से लॉन्ग टर्म के लिए आपको बहुत ही फ़ायदा होता है। आपके लंग्स हेल्दी होते हैं, आपको सांस लेने में आगे जाके कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ब्रीदिंग टेक्निक में पहली टेक्निक ये है, आपको कपालभाति करना है। आपको एक नोस्ट्रिल के साथ, जैसे आपने राइट बंद किया, सांस भरी और दोनों नोस्ट्रिल को बंद किया, आपने थोड़ा काउंट किया, मतलब होल्ड किया, और फिर दूसरी नोस्ट्रिल से आपने सांस छोड़ दी। इससे आपके लंग्स बहुत ही हेल्दी हो जाते हैं और आगे आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम नहीं होती। दूसरी टेक्निक ये है कि आप सांस पूरी तरह से भर लीजिए। सांस भर के आपको थोड़ा सा होल्ड करना है, जितनी आपकी कैपेसिटी है उतना आपको होल्ड करना है और फिर धीरे धीरे तेल की धार की तरह से आपको सांस को छोड़ना है। इससे भी आपके लंग्स बहुत हेल्दी हो जाते हैं। आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। एक बात और बताना चाहती हूँ, आप जब भी ब्रीदिंग टेक्निक करें, क्योंकि इसमें हम पूरी तरह से सांस भरते हैं और पूरी तरह से सांस इनहेल करते हैं, तो इसमें आपको पब्लिक प्लेस में जाकर ये नहीं करना है। आप या तो अपने घर पे कीजिए, अपने छत पे कीजिए या अपने ही गार्डन में कीजिए, या फिर आप लोगों से 10 फीट की दूरी पे रहकर ये अगर आप कर सकते हैं तो कीजिए। क्योंकि आप जब इनहेल करते हैं तो दूर से आपके सांस में क्या जा रहा है आपको नहीं पता। इसलिए आप पब्लिक से दूर रहें और अपना ध्यान रखें। आई एम श्योर मेरी बताई हुई टिप्स आपके बहुत काम आएगी। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलकर बढ़ाते हैं एक कदम स्वास्थ्य की ओर।